वीडियो पूरी देखना, बहुत अच्छी वीडियो। देखो दीदी लॉलीपॉप खा रही थी, भैया ने नीचे गिरा दी। दीदी भैया को आवाज लगा बोल रही मेरी लॉलीपॉप गंदी हो गई। अब ये क्या गन, छोटी गन निकाली। अब देखो भैया ने भी निकाली है गन। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर चैनल सब्सक्राइब करना। देखो ये भैया ने और जो बड़ी गन निकाली है, लेकिन दीदी करने क्या वाली है? थैंक यू। बड़ी गन